लें जी, इस तरह के चिकन पराठे की रेसिपी मेरे अलावा किसने देनी है आपको। और यकीनन आप सबको भी इसी का इंतजार था। परदेसी कुड़ियों ते मुंडियों, जल्दी जल्दी ना गुन लो आटा ते आओ बनाइए क्रंची चिकन वाला पराठा। ते डाइट ते कमजोर मेदे वाले हो, आगे मोड़े और भी खतरनाक हैं, इसलिए वीडियो को जरा ख्याल से देखें। पानी में थोड़ा सॉल्ट डालें और चिकन बोनलेस को आपने बॉयल कर लेना है। अगर चिकन विद बोन यूज करना है उसमें भी कोई मसला नहीं। मैं यूज कर रहा हूँ मैदे और आटे का सेंटर वाला भाई, चीटा आटा। आप किसी भी किस्म का आटा यूज कर सकते हैं, उस पर कोई पाबंदी नहीं। सारी बात है फिलिंग की जो हम बनाने जा रहे हैं। आटे में सॉल्ट ऐड करके आपने इसे सॉफ्ट गूंद लेना है। फिलिंग के लिए ऑयल में जीरा और ग्रीन चिली को आपने सोते करना है। उसके बाद आपने इसमें अनियन काट लेना है। याद रखें अनियन थिन होने चाहिए। एज इट इज श्रेड किया हुआ चिकन ऐड करें। उसके बाद हम इसमें डालेंगे मसाले, सॉल्ट, रेड चिल्ली, जीरा पाउडर, क्रश धनिया, काली मिर्च, गरम मसाला और धड़ा मिर्च, आई मीन क्रश चिली। ऐसे क्रश से याद आया, आजकल आप लोगों का क्रश कौन सा चल रहा है, उसके नाम का पहला वर्ड कॉमर्स में मेंशन करें। और वो मेरे बहन भाई जो कहते हैं जिंदगी है बड़ी रश की, दसिए ਤੁਹਾਨੂੰ अपना क्रश, तुसी मेरे नाल चिकन वाले पराठे ते फोकस करो। फिलिंग हमारी रेडी हो गई है। रूम टेम्परेचर पे आने के बाद इसमें मिंट, कोरिएंडर और सूखी मेथी मिक्स करें और उसके बाद हम बनाते हैं अब पराठा। याद रहे जो डो आपने बनाई है उसमें लचक होनी चाहिए। और अगर आप नान भी बनाना चाहते हैं ना इसी फिलिंग का, तो इसी डो में आपने ईस्ट और थोड़ा सा ऑयल ऐड कर देना। फिलिंग हम करेंगे एज इट इज जैसे नान की जाती है। चारों किनारों से डो को इक्वल करके आपने इसमें चिकन ऐड कर देना और इसको फोल्ड कर देना। और याद रखें फोल्ड करने के बाद आपने 4 से 5 मिनट इसे रखे रहने देना। इतनी डिटेल से रेसिपी मैं इसलिए बताता हूँ कि जो लोग कुकिंग में नूरे हैं ना उनको पता चल जाए। और वो लोग कौन है जरा कमेंट्स में हाथ खड़ा करें। 1 दिरहम के ठीपे के साथ आपने इसे एज इट इज शेप दे देनी। और सफाई पसंद वालों, मैंने इस ठीपे को धोया था। आप लोगों ने यही कमेंट्स करना था तो उदा भी चांस जाता रहे। एक साइड से थोड़ा सा कुक करेंगे, उसके बाद इसमें हम डालेंगे ऑयल और बटर। मीडियम फ्लेम के ऊपर इसे कुक करके क्रंची कर लें। किन्नू बैठ के खाओ जब भी निकले धूप। आप मुझे बताएं कैसा निकला है पराठे का रूप। काफी और रदीफ के साथ जुल्म करते हुए हमारा पराठा अपनी मंजिल को आन पहुंचा। और याद रहे इस पराठे पे आपने फोकस नहीं करना, जल्दी से चौकस होके इसे बना लेना, क्योंकि इस पराठे की रेसिपी ने ना आपका दिन बना देना। तो मुझे आप सबसे उम्मीद है कि इस रेसिपी को आपने शेयर करके फैला देना, क्योंकि आप सबके लाइक, फॉलो और कमेंट्स करने से ना मोटिवेशन मिलती है। और जितने भी लोग मुझे इस टाइम देख रहे हैं, ये क्रंची चिकन पराठे की बाइट आप सबके नाम। और जो जो ये रेसिपी बनाएगा तो काइंडली मुझे मेंशन करें और टैग करें। और जो नहीं बनाएगा आप बस यही कह दें, ओए ओए ओए।